sir, Director Research sir, Dean PGS sir, and all senior officers and my senior colleagues and head of department of different department, myself Dr. Gyandev Singh, in charge placement cell, and today convener of this webinar, extend my warm gratitude and thanks to all for joining today's webinar on COVID issue. This is very useful topic for us, and the topic of today's webinar is early detection, prevention, and vaccination against COVID. And this webinar is presented by our honorable speaker, Dr. Rajiv Kumar Singh, sir, HOD, Department of Physiology, PMCH, Patna. Sir, I can say with full confidence that no one can discuss in a better way about this issue, because you people have good exposure to highlight credibility and expertise on this pertinent issue. And before we start off this seminar, this webinar, I would like to say something to all participants. All participants are requested to please keep your video on and keeping themselves mute, and unmute only when they are asked. And another appeal my humble appeal to all audience or participants, that audience having any query should write their query in the chat box, and these queries can be taken by our respected honorable speaker of today's webinar, Dr. Rajiv Kumar Singh sir, later at the end of this webinar. And recording in now progress. I request to DSW Dr. Ramesh Dr. Raman Trivedi sir to speak about the objective of this program, this webinar today. Please, sir. धन्यवाद डॉक्टर ज्ञानदेव सिंह जी. आज के इस बहुत महत्वपूर्ण वेबिनार में हमारे बीच में उपस्थित हमारे विश्वविद्यालय के माननीय कुलपति डॉक्टर रामेश्वर सिंह सर, हमारे बीच में उपस्थित आज के जो मुख्य अतिथि और मुख्य वक्ता हैं डॉक्टर राजीव कुमार सिंह जी, हमारे बीच में उपस्थित हमारे विश्वविद्यालय के डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर रविंद्र कुमार जी, डीन पीजी डॉक्टर वीर सिंह जी एवं अन्य वरिष्ठ पदाधिकारी, हमारे विश्वविद्यालय के शिक्षक शिक्षकेतर कर्मचारी एवं हमारे प्रिय छात्र, आज का जो ये वेबिनार आयोजित किया गया है, ये एक ऑनरेबल वाइस चांसलर सर के एक विजन और उनका एक आग्रह रहा है कि हमारे विश्वविद्यालय के छात्रों के स्वास्थ्य एवं केवल फिजिकल ही नहीं, मेंटल, साइकोलॉजिकल एवं उनके ओवरऑल वेलबींग के ऊपर कुछ हम लोग को करना चाहिए, सोचना चाहिए. उसके बाद कई छात्रों ने मुझे पर्सनली फ़ोन करके ये कहा कि सर, कैन वी हैव एनी सच प्रोग्राम वेयर वी कैन हैव टिप्स ऑन सर्टेन हेल्थ एस्पेक्ट स्पेशली रिलेटेड कोविड एंड ऑल्सो आवर मेंटल एंड स्ट्रेस कंडीशन एंड अदर एस्पेक्ट. सो थिंकिंग दैट ओनली डायरेक्टरेट ऑफ स्टूडेंट वेलफेयर डिसाइडेड एंड आफ्टर डिस्कसिंग विद अदर सीनियर ऑफिसर्स एंड ऑनरेबल वाइस चांसलर, वी हैव प्लान्ड होल वन वीक, वी कॉल इट हेल्थ वीक और आरोग्य सप्ताह, समथिंग लाइक दैट. And we have planned to conduct series of talks on health, stress, and time management for well-being of our students, teachers, and staff. In that series, today's talk is by very eminent personality. He is not only eminent and prominent doctor of Patna and Bihar, but also a very good human being. He has been forefront in serving the society, and also in different ways, so and also engaged in very many social activities. So I welcome our honorable vice chancellor, our honorable keynote speaker of today's program, and all senior officers, teachers, staff, and students for this program. This series today, first talk is being held, then day after tomorrow, another talk is by a very eminent person. He is
डॉक्टर अचिंत मित्रा साइंटिस्ट सेंट्रल आयुर्वेदा रिसर्च इंस्टीट्यूट सेंट्रल काउंसिल ऑफ रिसर्च इन आयुर्वेदिक साइंस मिनिस्ट्री ऑफ आयुष गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही विल बी स्पीकिंग डे आफ्टर टुमारो ऑन 20 एट 4 PM देन वी हैव वन टॉक बाय डॉक्टर मधुल मधुलिका वाजपेयी सीनियर प्रोफेसर दिल्ली यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ऑफ साइकोलॉजी she will be talking on stress management and other aspects and then we will have another talk by former director extension Bidar Veterinary University on happiness how to be happy in your life and successful so these are the all planned then we are also trying to get some more persons to have talks for all of you so in this pandemic when we are seeing everywhere some negativity but we are trying to bring some positivity in this all this condition we have to carry our life we cannot simply keep ourselves shut down so in this only with this background and objective we have started this series so I wish this program to be very success and I need support of each and everyone and whatever your guidance your suggestions please send to me so that we can improve our program in coming days also as you wish we can organize different kind of programs also for your well being so with this few words I just thank you everyone thank you sir for briefing about the program of this week Now I would like to request Honorable Vice Chancellor Bihar Animal Science University, sir, please say few words about this webinar. Please, sir. Sir, का mic unmute करना. Sorry. Today's eminent speaker, Dr. Rajiv Kumar Singh. Mute. Dr. Raman Kumar Trivedi, Director, Students Welfare. Director, Research, Dr. Ravinder Kumar. All the faculty members, dear students, staff, and other participants. At the outset, I extend a very warm welcome to Dr. Singh, who has very kindly agreed to join us today and deliver this talk. Sir, it is so nice of you, so good of you to have spared your valuable time. And during this period of extreme, you know, busy schedule, we can all appreciate. And you are here with us. We are so delighted to see you, and we are excited to listen to you. The topic itself speaks about the importance of the day's program. We say we are passing through this very bad time, and in this, we need guidance. We need useful information. We say that information is knowledge. But nowadays, this does not hold good. We get information in the name of information. We get all kind of misinformation. So it is very difficult to distinguish between what is the real information and what is knowledge. So we must listen to the authentic side of knowledge, where the those who are dealing with these cases, those who are handling these things from the forefront, call them as COVID warriors. And Dr. Singh is here with us, who is one such personality. And early detection or prevention. First thing is prevention, I would say. We are all trying to follow by wearing mask, by washing our hands, by sanitizing our places, and by maintaining physical distance. Then further, we are also avoiding visits to different people, minimum number of interaction, other such things.
and but early detection many people are failing. We are having a tendency that I have this common cold, or maybe this is something, why I should have corona, nobody has visited me, like that, and we delay the detection under such pretext. And many times the young people, particularly I would like to give a caution to our students, the young people have more, they are able-bodied and they do not feel that something wrong is happening to them, and they do not go for early detection. Similarly, for vaccination, a lot of things are being said. Who should get vaccinated, who should not get vaccinated. We had a camp in our university for vaccination. And I myself found out that many staff members were not coming forward. Even after telling them, I pursued with them that you go and get yourself vaccinated. But still, I could find later on that few of them have escaped, and they had their own story to tell when I got back to them. So we need to remove all these misconceptions. And I appreciate that Dr. Trivedi has taken this new initiative of organizing a full week of activities related to COVID, related to mental stress, and related to the different angles of this disease, dreaded disease. So I thank all the organizers, and I welcome all the participants, request them to make good use of this opportunity to interact with Dr. Singh, to expel all the doubts and to get the benefit, so that we can have good information, good knowledge with us, which we can utilize. And this will, Dr. Singh, help in saving many precious lives, I'm sure, because we are in a very precarious situation right now. And you are the first doctor from medical fraternity to be invited, and who has agreed to interact with our faculty and with our students. So I profusely welcome you once again. And I will not like to stay between you and the audience for any longer. So kind of you. And it is my privilege and pleasure to invite you to kindly deliver your talk. Dr. Singh, please. Thank you, sir. Thank you for your valuable words and inspiring words. Now it's time to introduce our speaker, Dr. Rajiv Kumar Singh, sir. It is not possible to brief his biodata of 40-year experience within a few minutes. Just I want to say something about his career. Sir has completed his MBBS degree from Jawaharlal Nehru Medical College, Bhagalpur. And Dr. Rajiv Kumar Singh, sir, has completed his MD from Darbhanga Medical College and BPCD from PMCH. And sir had started his career as a medical officer in 1991. After that, he joined as an assistant professor at Jawaharlal Nehru Medical College, Bhagalpur. And recently, sir, 3 years back, sir had joined as a HOD Physiology, Department of Physiology, PMCH, Patna. Now, without further ado, we will turn over time to Dr. Rajiv Singh, sir, for their deliberation. Sir, please. Good evening to all of you, and thanks to Bihar Animal Science University, Patna, for giving me an opportunity to say something about COVID. Now, nowadays, you all know the COVID is second wave is just we are feeling second wave, and second wave hit in all over India. And several people, lakhs of people are dying within a month or half, 1.5 months. First of all, I want to give some history of the COVID and coronavirus. First of all, it has first detected in Wuhan in December 2019, and later in 11th March 2020, WHO has declared it as a pandemic.
it is genetic disease, as you know, all know, the genetic disease, and it has been spread from bat, chamgadar se milta julta, chamgadar se, in unnatural, mota moti ye kahe ki unnatural virus hai, jiska hamare paas body mein koi immunity pehle se nahi tha, na memory mein tha, na antibody kisi tarah ka formation mein tha, aur ye achanak aaya hai aur iske wajah se itni mautein ho rahi hain jahan tahan pure vishw mein. To ye नेचुरल नहीं है, इसके वजह से इतनी सारी किस्मारी समस्या हो रही है. इसमें सबसे जरूरी क्या है, इसमें तीन पक्ष इसमें रखना है हमें. एक रखना है कि अर्ली डिटेक्शन हो जाए कि कैसे ये वायरस से हम संक्रमित अगर हो गए तो जल्दी से जल्दी हम इसका उपचार शुरू करें, या जल्दी से जल्दी हम उसका उसके बारे में विचार करें कैसे इलाज हो क्या हो. और दूसरा है कि कैसे हम इस बीमारी से बचें, कैसे हम इससे बीमारी हो ही नहीं. और तीसरा है कि वैक्सीनेशन आजकल चूंकि इंडिया में चला रहा है, पूरे विश्व में सबसे बड़ा हथियार आज बचने का वैक्सीनेशन ही, तो वैक्सीनेशन कैसे जल्दी से जल्दी, और वैक्सीनेशन के बारे में थोड़ा समय बाद में बतला दूंगा. तो ये सबसे ये स्प्रेड कैसे होता है इससे जानने की बात है. स्प्रेड होता है ये तीन तरह से. एक तो हो गया आप दो मेथड से होता है, एक होता है ड्रॉपलेट मेथड से और एक होता है एयरबॉर्न. तो ड्रॉपलेट मेथड हुआ 10 माइक्रोन के साइज का रहता है और वो आपके 2 से 3 मीटर तक जाता है, उसके बाद नीचे जमीन पर गिरता है. लेकिन एयरबॉर्न मेथड जो आजकल नया आजकल सेकेंड वेव में आया है, तो ये हुआ 8 से 10 मीटर तक ये जाता है यहाँ से एक इन्फेक्टेड आदमी से, और काफ़ी देर तक 8 से 10 घंटे तक वो रहता है हवा में, 8 से 10 घंटे तक. ये मिथ पहले था कि बस 2 मीटर की दूरी तय कर लेंगे, बच लाएंगे तो बच जाएंगे, लेकिन नहीं, ये मिथ टूट गया इस बात में. ये दो तरह का ये स्ट्रेन अभी नया आया है सेकेंड वेव में. पहला वेव है B.1.617.2, एक और है B.1.17. जो अभी भारत में जो हम लोग जो फेस कर रहे हैं सेकेंड वेव में, वो है B.1.617.2. यही हम लोग अभी फेस कर रहे हैं पूरे देश में. और ये एक्चुअली ब्रिटेन से आया है, ये वेरिएंट ब्रिटेन से आया है, ब्राजील से आया है. ये एक तरह का आरएनए वायरस है और ये इसको चाहिए, ये पैरासाइट है. ऑलवेज आप लोग ज़्यादा जानते होंगे, वेटरनरी में भी पढ़ाई होती है. आरएनए वायरस है और ये रिप्लिकेट करता है, इसके लिए चाहिए होस्ट, लिविंग होस्ट चाहिए. और लिविंग होस्ट कौन है इसका, तो ह्यूमन बींग है. और ये तीन तरह से फैलता है. एक तो कॉफिंग से फैला, अगर इन्फेक्टेड पर्सन खांस रहा है उससे फैला. दूसरा स्नीजिंग, नाक से छींक छाक होना, उससे फैला. तीसरा है टच मेथड से, टॉक से, बात कर रहे हैं आपस में खड़े होकर के, उससे फैलता है. ये तीन मेथड है जिसमें कॉफिंग और स्नीजिंग से तो 10 मीटर तक चला जाता है वायरस, और टॉक से भी 2 से 3 मीटर तक रहता है. और ये 8 से 10 घंटे तक रहता है एयर में. ड्रॉपलेट मेथड से जो आया स्नीजिंग वगैरह से, वो तो खैर थोड़ा नीचे गिर जाता है पहले, लेकिन जो एयर सोल से बना हुआ है वो छोटा साइज 5 माइक्रोन के नीचे रहता है, और वो जब काफ़ी देर तक एयर में रहता है, काफ़ी देर तक, बहुत कंट्रोवर्सी है. कुछ लोग 10 घंटे कहते हैं, कुछ लोग 8 घंटे कहते हैं, मतलब अभी कन्फर्म नहीं है, लेकिन मोटा मोटी यही लोग बताए सेकेंड वेव इतना फैलने का, 8 से 10 घंटे तक एयर में रहते हैं रहता है ये जो सेकेंड स्ट्रेन जो भी हम लोग फेस कर रहे हैं इसका. और इसका इसकी सबसे बड़ा इसका खासियत कि 30 to 50 times मोर इन्फेक्शस है पहले की. पहला जो हम लोग 20 में फेस किए थे उस वेव से, ये 30 to 50 times मोर इन्फेक्शस और मोर डेंजरस है, 30 to 50 times अभी वाला जो स्ट्रेन है. इसलिए इतना जो मौत का आंकड़ा हम लोग देख रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, वो सब इसी की वजह से, सेकेंड वेव के कारण है. ये इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि कॉफिंग, स्नीजिंग और टॉक, जो एक इन्फेक्टेड पर्सन से, उसमें एक खुले जगह में रहें, खुले जगह में अगर एक बार तो देख लेता, और खुले जगह में बातचीत करें, खुले में बंद, खिड़की दरवाज़ा बंद हो, एसी चलाना चला करके जब हम लोग बैठते हैं वो ज़्यादा डेंजरस है और उसी में ज़्यादा फैलता है. तो खिड़की गेट अगर वो वेंटिलेशन प्रॉपर मेंटेन हो तो ये थोड़ा सा संभावना रहती है, डाइल्यूट हो जाता है वायरस. और उसमें सर अब है क्या, हम पहला टॉपिक पाते हैं कैसे केस डिटेक्शन हो.
सबसे पहले केस डिटेक्शन होना चाहिए, जल्दी से जल्द अगर किसी को इन्फेक्टेड हो गया अगर किसी कारण से तो किस तरह केस डिटेक्शन हो। एक तो हुआ कि देखिए आप जांच देते हैं तो आपका 72 घंटा से 96 घंटा लगता है आरटीपीसीआर आने में। एंटीजेन का कोई बहुत ज़्यादा महत्व तो नहीं है, बहुत ज़्यादा नहीं, वो अगर पॉजिटिव हो गया तब तो ठीक है पॉजिटिव, अदरवाइज निगेटिव है तो 30% चांस है आपका नहीं है, 70% संभावना है कि आप पॉजिटिव हो सकते हैं अगर लक्षण है तो। इसमें है कि आप सस्पेक्टेड केस, कौन सा सस्पेक्टेड केस हो सकता है, जांच तो बाद की चीज़ है, आरटीपीसीआर बाद में होगा, लेकिन अगर सस्पेक्ट आप कर रहे हैं कि हो सकता है तो उसमें है कि अगर आप फीवर हो रहा है कफिंग है तो आप मोटा मोटी मान के चलिए कि आप हो सकता है इन्फेक्टेड हो गए हैं, कफ है फीवर है, या अगर बुखार के साथ ठंडा लग रहा है, 102.3 बुखार जा रहा है आपका, अनप्रोडक्टिव कफ है, सिर्फ खांसी है, दम फूल रहा है या ब्रेथलेस आप हैं, अगर भूख नहीं लग रही है फिर आपका स्वाद में परिवर्तन आ गया, टेस्ट लॉस ऑफ टेस्ट हो गया, लॉस ऑफ स्मेल हो गया, ये लूज डायरिया हो गई, वॉमिटिंग नौशिया वीकनेस, अगर कमजोरी आपको हो गई, अचानक कमजोरी हो गया, एक्सट्रीम डिग्री कमजोरी, मसल्स पेन, माइल्जिया हो गया, फिर थोड़ा सा सेंसोरियम का भी लॉस थोड़ा बहुत अगर हो रहा तो आप मान के चलिए कि आपको हो सकता है कोविड हो, और आप उसी समय अपने को आइसोलेट कर लें, उसी समय आइसोलेट करके जो भी थोड़ा बहुत दवा हो ले, घर का उपचार शुरू करें और डॉक्टर का सलाह अवश्य लें, तुरंत लें सलाह डॉक्टर का, अपने मन से कुछ भी दवा ववा नहीं लें। अच्छा, कन्फर्म केस के लिए हाँ पहले एक और जान लें, लॉस ऑफ स्मेल और लॉस ऑफ टेस्ट, पहले होता था कि अगर हो गया तो खराब माना जाता है, बैड प्रोग्नोसिस, लेकिन इस अब इधर फिर से डेली के डेली रिसर्च हो रहा है और पहले के कंसेप्ट को लोग डिस्कार्डेड कर रहे हैं, तो अब हो गया कि अगर आप लॉस ऑफ सेंस भी है और इस टेस्ट भी है तो आपका हो सकता है अच्छा प्रोग्नोसिस हो, इस बीमारी से गुड प्रोग्नोसिस हो, ये पहली बार इस बार फिर से रिसर्च हुआ है कि नहीं, अगर किसी को दोनों है इसका मतलब किसके बॉडी का इम्यूनिटी पेशेंट का बेटर है, अच्छा है। अब कभी कभी क्या होता है, एटिपिकल केसेज होता है, एटिपिकल केसेज में क्या हो गया कि आपको बुखार बिल्कुल नहीं हो रहा है, फैटिग हुआ अचानक, देह हाथ दर्द हो गया, एक्सट्रीम डिग्री थकावट हो गया, चलने का इच्छा नहीं हो रही है, डायरिया हो रहा है, लॉस ऑफ एपेटाइट हो रहा है, फिर डिलीरियम हो रहा है, आपको थोड़ा सा चक्कर जैसा भी आ रहा है और सेंसोरियम का भी थोड़ा सा कुछ अटपटा जैसा लग रहा है, तो आप मोटा मोटी मान के चलिए हो सकता हो, और वो उस तरह के आदमी होता है, या तो उनका एज ज़्यादा हो 60+ हो, या डायबिटिक हो पहले से डायबिटीज मेलाइटस के शिकार हो, या हाइपरटेंसिव हो, या कोरोनरी आर्टरी डिजीज के शिकार हो, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स लेते हो, बहुत सारे बीमारी में इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग लिया जाता है, रूमेटिक आर्थराइटिस में लिया जाता है, आपके बहुत सारे के कैंसर होते हैं, सिस्टमिक ल्यूपस एरिथमेटस एक बीमारी ऐसे लिए उसमें लिया जाता है प्रेडनिसोलोन, काफ़ी सालों साल लिया जाता है, 20 साल 25 साल या बहुत दिन तक लिया जाता है उसमें हो, या अगर ओबीज आप हैं, अगर ओबीज में भी हैं तो कोई जरूरी नहीं है कि बुखार हो ही, बुखार हो तो ठीक है, अदरवाइज बुखार नहीं भी है तो भी ये टिपिकल सिम्टम्स जितना मैंने अभी पहले बताया अभी कि केवल फैटिगनेस होगा आपका, काफ़ी थकावट होगा, चलने का इच्छा नहीं होगा, अलर्टनेस में भी थोड़ी कमी हो जाएगी, मोबिलिटी नहीं होगा, मोबिलिटी घट जाएगा, डायरिया हो आपका, वॉमिटिंग हो जाए, और उसके बाद आपका ये लॉस ऑफ टेस्ट हो जाए, लॉस ऑफ सेंस, ये सब एटिपिकल सिम्टम्स भी होता है जो, लेकिन उसके लिए रिस्क फैक्टर हुआ कि 60 ओल्डर पीपल होंगे, डायबिटीज मेलाइटस के शिकार होंगे पहले से, ब्लड प्रेशर होगा, हाइपरटेंसिव होंगे, कोरोनरी आर्टरी डिजीज के शिकार होंगे, सीओपीडी के शिकार होंगे, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स ले रहे होंगे, बहुत सारी बीमारी जिसमें इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स लेते हैं हम लोग, यथा सिस्टमिक लुपस एरिथेमेटोसस SLE जिसको कहते हैं, उसके बाद रूमेटॉइड आर्थराइटिस में बहुत इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग लेते हैं, बहुत तरह का कैंसर है जिसमें इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स लेते हैं,
बहुत सारा कार्सिनोमा है, ओबीज हैं, अगर बहुत ओबीज हैं, ओवरवेट हैं, उसमें भी एटिपिकल फैक्टर्स मिलता है, एटिपिकल कैसेज मिलता है। ये सब तो सिम्टम का की बात हो गई। अब देखिए इसको हम लोग बांटते हैं, बीमारी को तीन भाग में बांटते हैं, एक तो माइल्ड हुआ, दूसरा मॉडरेट है और तीसरा सीवियर हुआ। माइल्ड का इलाज हम लोग घर पर कर सकते हैं। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? हाँ डॉक्टर साहब, ठीक है, इट्स ओके। हाँ ठीक। माइल्ड केस में क्या है, क्या आपका ऑक्सीजन लेवल ठीक ठाक है, 90 के 95 94 रह रहा है, उसमें दिक्कत नहीं है, 95 है, केवल फीवर है, कफ है, बाकी जो हमने सिम्टम बताया वो है, लेकिन ब्रेथलेस नहीं है आप, तो माइल्ड कहलाता है। और उसका इलाज आप घर पर कर सकते हैं, वो अगर, लेकिन एक डॉक्टर की सलाह लेकर के इलाज घर पर आप कर सकते हैं, आइसोलेशन में रहते हुए। तो बहुत छोटी छोटी दवाएं हैं जो आजकल भारत सरकार के द्वारा किया गया है, जिसे आप एजिथ्रोमाइसिन ले सकते हैं, इसमें 5-6 दिन, उसके बाद आप आइवरमेक्टिन एक ड्रग्स है जो कि पहले भी हम लोग यूज करते थे, वर्म की दवा है, वो 5 दिन तक लेते हैं, 12 mg की दवा है ऑन एम्प्टी स्टोमक, अथवा रात में खाने के 2 घंटे के बाद ले सकते हैं। एंटी एलर्जी, एंटी टूसिव ड्रग्स, ये सब हम लोग घर पर लेते हैं, माइल्ड केस के लिए केवल है। और एक चीज़ ध्यान रखना, हर एक 3-4 घंटे पर ऑक्सीमीटर से अपना ऑक्सीजन का लेवल अवश्य नापें, हर एक 3-4 घंटे पर देख लें, अगर 95 एंड प्लस है, 95 है, 96 है, 97 है, तो ओके, 95 से जो गिरना शुरू हो तो आप सचेत हो जाएंगे। तो माइल्ड केस के लिए बहुत चिंता की बात नहीं, इसलिए कि 100 में 99 स्वयं ठीक हो जाता है, वायरस कोरोना वायरस का अटैक जो इन्फेक्शन 99% केस स्वयं ठीक होता है। तो माइल्ड हुआ, ये सब समस्या आई और 8 दिन 10 दिन 12 दिन में ठीक हो जाता है। मॉडरेट केस है, मॉडरेट केस में क्या होता है कि ऑक्सीजन का लेवल होता है वो 90-94 से घटना शुरू होता है, 90-94 के बीच में रहता है, पेशेंट थोड़ा डिस्निक भी रहता है, ब्रेथलेस होता है, बुखार, कॉफ, ये सब तो होता ही है। और क्या है कि उसका रिस्पिरेटरी रेट आप यूँ तो घर पर ही काउंट कर सकते हैं, अगर 24 से अधिक हो, अगर 24 या उससे अधिक हो तो आप माइल्ड केसेस में डाल सकते हैं पेशेंट को, अगर 24 के नीचे याद रखें, 24 के अगर ऊपर, हाँ सॉरी 24 से अधिक अगर रिस्पिरेटरी रेट हो, नॉर्मली 16 से 18-20 तक होता है, लेकिन अगर 24 से अधिक जा रहा है तो ये मॉडरेट केस का केस में आ जाता है। और उस परिस्थिति में मॉडरेट का इलाज घर पर बिल्कुल नहीं करना चाहिए, मॉडरेट का हॉस्पिटल में ही होना चाहिए, कोविड हॉस्पिटल जहाँ भी होगा वहीं होगा, और उसमें काफ़ी जांच वगैरह कराया जाता है, थोड़ा बहुत ब्लड टेस्ट और ये सब कराना है, तो उस बेसिक जो जांच कराते हैं हम लोग, बेसिक जो छोटा छोटा घर पर भी लोग करा के देखते रहते हैं, उसमें एक CBC है, CBC आप लोग सब कोई जानते होंगे, सब लोग घर में कराता है, कंप्लीट ब्लड काउंट, ठीक है। उसमें हम लोग क्या देखते हैं, उसमें एक तो देखते हैं WBC का कितना वैल्यू है, 4000 to 11000 इसका नॉर्मल है, देखते हैं उससे कम है या ज़्यादा है। फिर हम न्यूट्रोफिल का देखते हैं, न्यूट्रोफिल का देख लेते हैं, न्यूट्रोफिल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है क्या, और लिम्फोसाइट कम तो नहीं हो रहा है। N/L देख लेते हैं, अगर 3.5 से ज़्यादा है तो थोड़ा सा चिकित्सक को ज़रूर बताना चाहिए जो भी इलाज करते हैं। उसके बाद एक देखते हैं हम लोग CRP, सी रिएक्टिंग प्रोटीन बतलाता है कि आपका इन्फेक्शन का क्या लेवल है। CRP नॉर्मली 0 to 5 रहता है नॉर्मल, और 50 तक हम लोग मॉडरेट में मानते हैं, 50 से 100 तक मानते हैं माइल्ड, मानते हैं 50 तक, 50-51 to 100 मानते हैं मॉडरेट, और 100 प्लस मानते हैं उसको सीवियर, अगर पेशेंट सीवियर है तो 100 से ऊपर होगा CRP वैल्यू। एक डी डाइमर बहुत इधर पेपर में पढ़े होंगे, बहुत प्रचलित है डी डाइमर, तो डी डाइमर भी कराते हैं, 72 घंटे पर कराना चाहिए, 48 hours to 72 hours के बीच में। तो डी डाइमर का भी अगर थोड़ा सा बढ़ा हुआ दुगना वैल्यू हो तो इसको थोड़ा मतलब संदेह की निगाह से देखते हैं, कहीं कहीं फिब्रिनोजेन और कोगुलेशन की तो समस्या नहीं हो रही है। कुछ फेरिटिन का भी
जांच कराते हैं, फेरिटिन से भी बतलाते हैं। हाँ सर बोलिए सर, आपका म्यूट हो गया है सर। हाँ, ठीक है, आवाज आई थी। तो फेरिटिन का भी जांच करा लेते हैं, और अगर संभव हो तो एक्सरे भी कराना चाहिए। एक्सरे में ओपेसिटी आता है, एटिपिकल उसको कहते हैं, निमोनिया का साइन मिलता है। एटिपिकल, एटिपिकल मतलब हुआ कि ओपेसिटी का बहुत सारा कारण है, जैसे प्लूरल इफ्यूजन है, ब्रोंको निमोनिया है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में सदा हम लोग देखते आए हैं, या कोलैप्स के केस में मिलता है, लेकिन इस तीनों से वो नहीं हो पाता है। तीनों ये टिपिकल है, इसलिए इस तीनों का कारण नहीं मिलता है, तो हम लोग मान के चलते हैं कि कोविड का ही एक केस है। और कभी कभी के थोड़ा जब ज़्यादा सीरियस होता है तो हम लोग HRCT कराते हैं, HRCT ऑफ द चेस्ट। तो HRCT में एक CT वैल्यू होता है, जस्ट हम थोड़ा थोड़ा केवल बतलाते हैं जाना चाहिए, तो उसको भी CT वैल्यू को हम लोग बांटते हैं तीन भाग में, एक माइल्ड, दूसरा मॉडरेट और तीसरा सीवियर। तो 0 to 7 तक हम लोग उसको माइल्ड में मानते हैं। अगर CT वैल्यू मतलब निमोनिया का जो पैच है उसका, एटिपिकल निमोनिया का, वो अगर 7 या 25 मैक्सिमम है तो 0 to 7 में माइल्ड आता है। अगर वो वैल्यू है CT वैल्यू, वो रेडियोलॉजिस्ट लिखते हैं उसमें, देते हैं उसका रिपोर्ट में कंक्लूजन कितना है, 0 to 7 माइल्ड हो गया। 8 to 15 तक कहलाता है मॉडरेट, और 16 to 25 सीवियर है। मतलब हुआ कि उतना जो लंग्स का पेरेन्काइमा है उतना इन्वॉल्व है उसमें, लंग्स उतना वो डिस्ट्रॉय कर चुका है, लेकिन 0 to 7 माइल्ड है और उसमें बहुत कुछ नहीं करना है। बाद में धीरे धीरे 10 से 15 दिन के अंदर, 2 से 3 वीक्स में वो साफ हो जाता है, क्लीन हो जाता है वो लंग्स का जो ओपेसिटी है। इतना जांच हम लोग को कराना चाहिए। कराते रहने से क्या होता है कि माइल्ड है कि मॉडरेट है, सीवियर है, इसका थोड़ा पता चल जाता है, और उसी ढंग से हम लोग इसका करते हैं। और कंफर्मेशन करना है तो RT-PCR, लेकिन ये अगर इतना लक्षण मिल रहा है, RT-PCR तो कराएंगे और 3 से 5 दिन रिपोर्ट में मिलता है, लेकिन कन्फर्मेशन होता है RT-PCR में। RT-PCR लगभग 70% कन्फर्मेशन करता है, अलग 30% अभी भी लेकुना इसमें है, लेकिन मोटा मोटी अगर पॉजिटिव आ गया तो मान के चलाता है कि पॉजिटिव है। निगेटिव आया और कोई लक्षण नहीं है तो निगेटिव सरकार भी, WHO भी मान लेती है, ICMR भी मान लेती है कि चलिए निगेटिव है। और एक रैपिड किट एंटीजन है जिसके बारे में सब कोई जानता है, आप लोग भी जानते हैं। तो रैपिड एंटीजन का पॉजिटिव का तो वैल्यू है, अगर पॉजिटिव किसी पेशेंट को आ गया तो 90% संभावना है कि कोविड पॉजिटिव हुआ है। अगर निगेटिव आया, अगर लक्षण है, तो फिर उसको RT-PCR के लिए भेजते हैं। उसके निगेटिव का शुरू में बता चुका हूँ, 70 और 30 का रेशियो है। 30% संभावना है उसको कोविड निगेटिव है, मतलब नहीं है, लेकिन 70% संभावना है कि कोविड पॉजिटिव होगा, इसमें निगेटिव आ गया, तो उसको कंफर्मेशन होगा RT-PCR से। ये सब छोटी छोटी बातें हैं जो कि क्लिनिकल फीचर्स का हम बतला दिए। ट्रीटमेंट तो खैर हम लोग को माइल्ड तक ही करना है, माइल्ड के बाद तो हॉस्पिटल को करना है। माइल्ड में जो हमने बता दिया दवा, छोटी छोटी सी एजिथ्रोमाइसिन, उसका दो पर्पस है, एक तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन बचाना, और दूसरा एक है पर्पस उसका एंटी इन्फ्लामेटरी उसका रिस्पॉन्स होता है। तो दो हो गया, एक उस पर एक भारत सरकार का भी है, वर्ल्ड का भी है, ICMR का भी है, आइवरमेक्टिन का 12 mg का लेना है, 200 μg/kg बॉडी वेट, और मोटा मोटी 50-60 kg एडल्ट के लिए 12 mg है, तो 3 से 5 दिन तक लगातार लेना है। ऑन एम्प्टी स्टोमक एंटी एलर्जी कुछ लेना है, और एक विटामिन सी, मल्टी विटामिन के साथ जिंक, और आजकल एक कह रहा है विटामिन डी के कमी से ये ज़्यादा वायरस फैलता है, तो विटामिन डी वीकली लेना चाहिए। 60,000 का आता है टेबलेट या सैचेट, वो वीकली सप्ताह में एक दिन आप ले सकते हैं, विटामिन डी लेना चाहिए। ये तो हो गया लक्षण का, और एक अब हमें अच्छा जहाँ तक कोविड के इलाज का सवाल है, तो जहाँ भी हम लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कोई इसका वायरस का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, ये स्पष्ट बता दें, अभी वायरस का भी कोई दवा नहीं निकली है। तब है हम लोग इलाज क्या करते हैं, लक्षण के आधार पर करते हैं, सिम्टम के आधार पर। फीवर है तो एंटीपायरेटिक दे दिए, पैरास्टामॉल दे दिए,
अगर कफ खांसी सब है तो दे दिए एंटी टूसिप, दे दिए एंटी एलर्जी दे दिए। अगर ब्रेथलेस है तो रूटीन तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड का इनहेलेशन कराते हैं नेबुलाइजर के थ्रू, ये सब कराते हैं। और अब एक नया चीज आ गया, ब्लैक फंगस, बहुत ही हॉट केक हो गया ब्लैक फंगस। ज़्यादा डिटेल तो आप ही लोग जानते होंगे, म्यूकोर माइकोसिस है। और म्यूकोर माइकोसिस ये नॉर्मली तो हर घर में है, हर जगह है। अब ब्रेड 5 दिन छोड़ दीजिए घर में, देखिए ब्लैक इस पर एक लेयर हो जाएगा, और वही है ब्लैक फंगस। तो ब्लैक फंगस आजकल इधर बहुत बढ़ रहा है, उसका कारण अभी तक कन्फर्म नहीं हुआ कि क्यों बढ़ा है। तो अभी तक लोग गेस कर रहा है कि या तो स्टेरॉयड का मिसयूज हो रहा है, स्टेरॉयड शुरू से ही बिना आवश्यकता के बहुत 15-15 दिन, 20-30 दिन, 25-25 दिन लोग दे रहे हैं, या बिना डॉक्टर की सलाह दे रहे हैं। दूसरा एक है कि पानी में गड़बड़ी है, तो पानी में ऑक्सीजन का जो ट्यूब जाता है, ऑक्सीजन जो ह्यूमिडिफाइड करते हैं, तो वो पानी में गड़बड़ी है, पानी साफ डिस्टिल वाटर नहीं है, साधारण पानी है, उसके वजह से हो सकता है। या तीसरा है कि एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट में ऑक्सीजन का वही ट्यूब लगा दिए, या आईसीयू में रहा बहुत दिन तक पेशेंट, काफ़ी दिन तक आईसीयू में रहना हुआ तो इन्फेक्शन फैलने का सबसे बड़ा जगह है आईसीयू, वहाँ लगा। या डायबिटिक मेलाइटिस का शिकार है पेशेंट, उसका इम्यूनोसप्रेशन है, इम्यूनिटी उसका डाउन है, चाहे स्टेरॉयड लेने से या डायबिटीज के वजह से या कोई क्रॉनिक डिजीज के वजह से इम्यूनोसप्रेस पेशेंट है, तब उसमें वो ज़्यादा फैलता है। अदरवाइज हम लोग घर में भी है, आप फ्रिज खोलें, फ्रिज के भी कहीं ना कहीं मिल जाएगा किसी जगह पर, वो मॉइस्चर में ही होता है और वो नॉर्मल आदमी को बिल्कुल इन्फेक्ट नहीं करता है। सामान्य जिसको कोई बीमारी नहीं है, किसी को इम्यूनिटी नहीं, नॉर्मल इम्यूनिटी है, तो उसको ब्लैक फंगस या उस तरह से कोई खतरा नहीं है। वो तो पेपर वाला, टीवी वाला, ये सब को चाहिए कि इतना मर रहा है, इतना ये हो रहा है, वो उसके लिए, लेकिन उसके लिए बिल्कुल डरना नहीं है। उसमें एक परहेज की आवश्यकता है कि स्टेरॉयड का मिसयूज नहीं हो। अगर डायबिटिक पेशेंट है तो उसका किसी तरह मैनेज करके डायबिटीज 70 to 110 mg/cent फास्टिंग ग्लूकोज रखें, या 140 तक पीपी रखें, पोस्टपार्डियम जिसको कहते हैं, दो खाने के 2 घंटे के बाद, तो इस पर रखें तो बहुत हद तक समस्या का समाधान हो जाएगा। और आजकल ICMR का गाइडलाइन और भारत सरकार के भी आ गया कि 5 से 10 दिन से अधिक आप स्टेरॉयड नहीं चलाएं, और उसका भी डोज है, और वो भी चलाएं तो डॉक्टर के सलाह से ही चलाएं, डेक्सामिथासोन, मिथाइलप्रेडनिसोलोन उसका टैबलेट लोग चलाते हैं, तो उसका भी एक है डोज है उसका, और डॉक्टर जो कहें मैक्सिमम 10 दिन चलाना है, 5 दिन से लेकर के 5 दिन 7 दिन 10 दिन, और मिसयूज ना हो उसका, तो फिर ब्लैक फंगस का खतरा बिल्कुल नहीं होगा। आजकल नया नया एक आया है, बहुत आजकल चल रहा है, एक रेमडेसिविर, थोड़ा सा बता दें रेमडेसिविर के बारे में। रेमडेसिविर का उतना ही पर्पस है तो एंटीवायरल ड्रग है, लेकिन इस पर कोविड पर उसका असर 9 दिन के अंदर, अगर आप बीमार है 9-10 दिन के अंदर अगर चलाते हैं 5 दिन, तो हॉस्पिटल स्टे मॉडरेट केस में हॉस्पिटल स्टे घट जाता है, वो आपका मोर्टलिटी नहीं घटाएगा, वो आपको अगर आपका सीवियर है, अगर सीवियर केस है तो वो नहीं, आपका लाइफ नहीं सेव करेगा, लेकिन हाँ हॉस्पिटल स्टे अगर 9-10 डे के अंदर में चला लेते हैं तो आपको 1 से 1.5 डे तक आपका घटा देगा वो हॉस्पिटल स्टे। एक और दवा आजकल नया आया है अमेरिका में, बहुत इस्तेमाल से राष्ट्रपति, एक से राष्ट्रपति में हुआ था, वो सब एंटीबॉडी है, जो भी हो रहा है कॉकटेल चल रहा है, एंटीबॉडी है। और एंटीबॉडी का भी है कि 5 से 7 दिन के अंदर अगर सीवियर केस है उसमें अगर चलाते हैं तो बहुत हद तक फायदा करता है, लेकिन वही ना 9 से 10 दिन के बाद चलाएंगे तो फायदा नहीं होता है उसमें। और अब आते हैं लास्ट में वैक्सीनेशन और प्रिवेंशन पर। प्रिवेंशन तो मेरे हाथ में है, आपके हाथ में है, कोविड वैक्सीन से इन्फेक्टेड नहीं हो ये मेरे हाथ में है। हमेशा डबल मास्क पहने, पहले था एक मास्क लेकिन अब हो गया कि डबल मास्क पहने, अगर N95 है तो ठीक है एक में है, लेकिन अगर कपड़े का मास्क अगर पहन रहे हैं तो आप 2 मास्क पहने, हमेशा पहने, अगर संभव हो तो घर में भी, अगर संभव हो और किसी तरह का कोई घर में किसी को कोई समस्या है, थोड़ी बहुत खांसी का चाहे कुछ का, तो घर में भी पहने एक मास्क।
एक तो मास्क पहने, और कहाँ गड़बड़ सड़बड़ होता है तो लोग मास्क तो अपने पहने, लेकिन अगर बगल वाला नहीं पहने हुए, सामने वाला नहीं पहने हुए, तो आपको बहुत हद तक प्रोटेक्टिव नहीं आप हैं। इसलिए सामने कोशिश करिए, सामने वाले जिनसे हम बात कर रहे हैं वो भी डबल मास्क पहने, या कम से कम एक मास्क भी पहने, और सोशल डिस्टेंसिंग जहाँ तक है तो 2 मीटर की दूरी अवश्य बनाएं, 2 मीटर की दूरी बना करके रखें, उनसे मास्क पहने रहें, और हाथ हमेशा सैनिटाइज करें। आदत क्या होती है हम लोगों की, कुछ कोई चीज़ टेबल का छू लिए, पेन छू लिए, मोबाइल छू लिए, या कुछ और भी छुए, और छूने के बाद क्या, थोड़ी देर के बाद नाक छू लिए, मुंह में उंगली बहुत लोग करता है, मुंह दांत छूने का, या मुंह पर कर लिए, नाक खुद खात कर रहे हैं, ये सब नज़र टच करते हैं, ये सब फैलने का ही सब बहुत बड़ा कारण है। तो उसमें है कि आप हाथ को हमेशा साबुन से धोते रहें, हाथ को सैनिटाइजर से सैनिटाइज करते रहें, डबल मास्क पहने और डिस्टेंस मेंटेन करें। अब सब तरफ तो मास्क लगाए, और चैम्बर वगैरह में बैठ के मित्र के साथ चाय पी लिए, नाश्ता कर लिए, बस वही आपका पूरा का पूरा सारा मेहनत बेकार कर दिया। आप 99 परहेज किए और एक थोड़ा सा परहेज में कमी हुआ, लोग आराम से बैठ के चाय पी रहे हैं खोल करके मास्क सब लोग। अब कौन इन्फेक्टेड है आप कोई नहीं जानते हैं, बहुत सारा केस ऐसा होता है जो एसिम्प्टोमेटिक होता है, जिसको कोई सिम्टम नहीं है, या इन्फेक्टेड भी है तो उसका सिम्टम आएगा 5 दिन के बाद। आज अगर हम आपसे आपके इन्फेक्शन के संपर्क में आए हैं तो मेरा हो सकता है सिम्टम 1 दिन से लेकर 14 दिन के बीच में सिम्टम आवे, तो आप जिनके साथ बैठे हुए हैं कोई जरूरी नहीं है कोई इन्फेक्टेड नहीं है, हो सकता है सिम्टम उनका डेवलप नहीं किया हो, या 14 दिन के अंदर में करे, 1 दिन से 14 दिन के अंदर, या हो सकता है कभी नहीं करे, इम्यूनिटी बहुत अच्छा है, लेकिन आप तो इन्फेक्टेड हो जाएंगे। इसलिए मास्क घर में पहने और घर में ही लौट के खोलें, उस बीच में पानी चाहे चाय चाहे बिस्किट चाहे नाश्ता बिल्कुल नहीं करें, ये सबसे बड़ा प्रिवेंशन है। जितने लोगों को हुआ है, जितने लोगों को हुआ है भोज खाने के दरमियान, पिछले साल वर्ष में भी कोविड पॉजिटिव हो गया था, और कहाँ हुआ, तो मैं अपने चैम्बर में चाय पीता था सब लोगों के साथ, सारे अपने कलीग के साथ, उसी में मेरा सब लोग मास्क खोल करके चाय पीते थे डेली, 10-15 मिनट मास्क खुला रहता, तो उसी में मेरे कलीग को हुआ, मेरा हमें भी हो गया। इसलिए बिल्कुल मास्क नहीं खोलना है, घर में पहने घर में ही खोलें उसको। और वैक्सीन का जहाँ तक सवाल है, तो वैक्सीन अभी दो तरह का तभी इंडिया में है, कोवैक्सीन एक कोविशील्ड, एक रशिया का भी आया है, तो रशिया वाला तभी चालू नहीं हुआ है, स्पुतनिक भी, तो ये भारत का बना हुआ अपना है कोवैक्सीन, जो ICMR के साथ मिल के बनाया है सीरम इंस्टीट्यूट, और एस्ट्राजेनेसिया का बना हुआ है कोविशील्ड, और मोटा मोटी दोनों का लगभग सेम, भारत का बना हुआ भी है और ये दोनों का लगभग सेम पोटेंशियलिटी है, एफिकेसी है। और एक वैक्सीन भी अगर आप ले लेते हैं एक डोज भी एक, तो आप 31% से लेकर 51% तक आप प्रोटेक्टेड रहेंगे, 31% से लेकर 51% तक प्रोटेक्ट, एक अगर गलती से दूसरा डोज नहीं ले पाए फिर भी आप बचे रहेंगे 31% से। ये स्टडी है इंग्लैंड का और इंडिया का भी। और दूसरा डोज लेने के 2 सप्ताह के बाद आप 81% से लेकर 84% तक कोवैक्सीन का कहता है, और कोविशील्ड का भी 78% के आसपास आपको प्रोटेक्शन दे देगा। और स्पुतनिक का बोला जा रहा है 91-93%, तो तब। और जहां तक वैक्सीन का डरने की बात है, बिल्कुल डरने की बात नहीं है, कोई साइड इफेक्ट मोटा मोटी नहीं है। कोवैक्सीन तो हम लोग 2000 डॉक्टर नर्सें पैरामेडिक्स PMCH का हम लोग लिए हैं, एम्स का लगभग 1500 डॉक्टर लिए हैं, NMCH का लगभग 1000 लिए हैं लोग, एक भी रिपोर्टिंग आज तक नहीं आया कोवैक्सीन का कि कोई बीमार पड़ गया या कोई तरह की आवश्यकता है, कुछ दिक्कत हो गई। हाँ, कोविशील्ड में थोड़ा सा हल्का माइल्ड किन्हीं किन्हीं को होता है डायरिया, किन्हीं को माइल्ड फीवर 90-100 तक फीवर जाता है फारेनहाइट तक, और 1-2 पैरास्टामॉल खा लेने से, या थोड़ा बड़ी एक होता है ये कोविशील्ड में, यही बहुत ही छोटा नेग्लिजिबल, जिसका कोई कुछ परसेंट केसेज में इस तरह की बात होती है, माइल्ड फीवर होगा 99-100 तक फीवर आएगा, या कभी कभी डायरिया किन्हीं को होता है, किन्हीं को थकावट काफ़ी आएगा, तो यही हल्का समय, यही भी माइल्ड है, बहुत नेग्लिजिबल है, आपके जान बचाने के कीमत में अगर ये हो रहा है तो कुछ भी नहीं है।
इसलिए कोविशील्ड को वैक्सीन और स्पुतनिक के बारे में बहुत जानकारी हम लोग को नहीं है, लेकिन रशिया का क्लेम है, रशिया का यूएसएसआर का 93% है और साइड इफेक्ट नेग्लिजिबल है। तो हम सबको वैक्सीन जहां भी हो 18 साल से ऊपर वाले को अवश्य लेना चाहिए, जरूर लेना चाहिए वैक्सीन। वैक्सीन ही एक मान, लेकिन एक बात है, वैक्सीन लेने के बाद भी अगर हम निश्चिंत होते हैं तो फिर 81% ही प्रोटेक्शन दे रहा है आपका, 19% या 20% आप उसमें आपका अनकवर्ड है, इसलिए रिस्क नहीं लेना है, मास्क उसके बावजूद लगाना है। जब तक कि फिर 100% हम लोग वैक्सीनेट नहीं हो जाए पूरे कंट्री में, तब तक आपको वैक्सीन लेने के बावजूद लगाना है और उतना ही परहेज करना है जितना नॉन वैक्सीनेटेड अनवैक्सीनेटेड करता है। हाँ, ये बात अलग है कि अगर आप वैक्सीन ले लिए तो मोर और लेस आप सीरियस अगर इन्फेक्टेड तो होंगे, इन्फेक्टेड होता है लोग वैक्सीन लेने के बावजूद, बहुत लोग, बहुत सारा डॉक्टर हुए हैं लेकिन बहुत सीरियस नहीं हुआ है, बहुत सीरियस, हाँ एक दो एक्सेप्शन हुआ है डेथ, वैक्सीन लेने के बाद भी इन्फेक्शन, सेकेंड इन्फेक्शन हुआ और डेथ हुआ, लेकिन वो बहुत ही कम, बहुत नॉमिनल है, वो दो चार मिला अभी इस साल, लेकिन अदरवाइज वही लोग का डेथ हुआ है जो वैक्सीन नहीं लिए थे। जैसे कल ही एक एम्स में डेथ हुआ है, NMCH का स्टूडेंट था, वो 14 बैच का 2014 बैच एडमिशन बैच था, कल ही डेथ हुआ है उसका, हाँ तो वैक्सीन नहीं लिया था, 4-5 आदमी नहीं लिया था डॉक्टर, जिसमें वो भी था, और एक महीना हॉस्पिटल में एम्स में ही रहने के बाद कल डेथ हुआ उसका शाम में, तो वो दुर्भाग्यपूर्ण था, वो नहीं लिया, क्या तर्क था गॉड नोज, वही जानता होगा, लेकिन वैक्सीन अवश्य लें, मौका मिले तो अवश्य लें, और जो मिले को वैक्सीन मिले कोवैक्सीन ले लें, कोविशील्ड मिले कोविशील्ड मिले, स्पुतनिक वायरस वैक्सीन भी अब मार्केट में सुन रहे हैं अगले महीने से या आने वाला ही आ गया है, तो जहां जैसा मौका मिले अवश्य करें। अब एक और चीज क्या बच रहा है हमारे पास, जो हम भूल गए थे, प्रोन पोजिशन, माइल्ड केस अगर भी हो या कोई भी चीज़ हो तो एक याद रखें, प्रोन पोजिशन छूट गया था, प्रोन पोजिशन हुआ आप छाती के पास के ऊपर में रखें एक तकिया, दो तकिया कमर के पास रखें, और एब्डोमेन, स्टोमक जिसको कहते हैं, और चेस्ट बेड से 1 इंच उठा रहे, तो ये प्रोन पोजिशन कहलाता है। तो 30 मिनट से लेकर के 120 मिनट तक अगर आप प्रोन पोजिशन में रहेंगे तो आपका 5-6% ऑक्सीजन बढ़ जाता है, प्रूव्ड है, और ये कोई किसी के कहा हुआ नहीं है, हम लोगों के बुक में और टेक्स्ट बुक में, और हम लोग इसको फॉलो करते हैं, 5-6 बढ़ जाएगा आपका, अगर आपका 93-92 आ रहा है, अगर आप प्रोन पोजिशन में जाएंगे देखेंगे 95-96 SOPO2 हो जाएगा आपका, 95-96 आ जाएगा, 97 आ जाएगा। तो प्रोन पोजिशन एक सबसे ज़्यादा जरूरी है, अगर घर में उस तरह का किन्हीं को ब्रेथलेस हो और ऑक्सीजन लेवल 94-93-92 जा रहा है और हॉस्पिटल जाने में थोड़ी देर हो रही है या बेड मिलने में देर रही है, तो पेशेंट को आप प्रोन पोजिशन कर देंगे, जैसा बताया, थोड़ा सा चेस्ट ऊपर हो बेड से 1 इंच और एब्डोमेन और चेस्ट दोनों, तो आप एकदम 4-5 बढ़ना है, SOPO2 एकदम 95-96 हो जाएगा, फिर उसके बाद आप अपना हॉस्पिटल ले जाए, चाहे जैसे भी हो, जहाँ एडमिट कराना हो ब्रेथलेस होने पर, ऑक्सीजन गिरने पर, लेकिन एकदम आप सीख लें प्रोन पोजिशन करवाना, हर कोई को जानना चाहिए प्रोन पोजिशन क्या होता है, कैसे करना है, ये बहुत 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 जरूरी है। और लास्ट में एक चीज़ बता रहे, पोस्ट कोविड, कोविड होने के बाद, ठीक होने के बाद, निगेटिव होने के बावजूद बहुत समस्या रहती है और महीनों महीनों रहती है, उसको कहते हैं पोस्ट कोविड सिंड्रोम। पोस्ट कोविड सिंड्रोम अब तो बहुत जगह PMCH में भी है और जहाँ भी अच्छे अस्पताल हैं वहाँ पोस्ट कोविड डिपार्टमेंट बना दिया गया है। उसमें क्या है कि लो ग्रेड फीवर हो सकता है आपको निगेटिव होने के 1-1.5 महीना तक रह सकता है, 99 डिग्री फारेनहाइट 99.5 डिग्री फारेनहाइट, और क्या होगा माइल्ड अनप्रोडक्टिव कफ भी हो सकता है, परसिस्टेंट माइल्ड कफ होगा 1-1.5 महीना तक, लैक ऑफ एनर्जी, आपको लगेगा कि हमको ताकत नहीं है, हम चल नहीं पाते, हमको जितना पहले था एनर्जी उतना हो नहीं रहा है, वेट लॉस होगा उसमें, उस बात का एक्सट्रीम डिग्री का टायर्डनेस होगा, लगेगा हमेशा सोए रहे, थके थके काम नहीं कर पाते हैं, उस बात क्या होगा ज्वाइंट का स्टिफनेस होगा, माइल्जिया हो जाएगा,
और बाद में कभी कभी क्या होता है, कुछ लोग को मेमोरी लॉस भी होता है, मेमोरी प्रॉब्लम भी होता है, इसमें मेमोरी प्रॉब्लम होता है, स्लीप का प्रॉब्लम होता है, नींद बहुत काफ़ी नींद का प्रॉब्लम समस्या होती है, अगर नींद आती भी है तो नाइट मेयर्स तरह तरह का सपना देखते हैं निगेटिव, या फ्लैशबैक में आप चले जाते हैं अगर कोविड के उस दरमियान का याद दिन भर रहेगा, तो वो सब जितना मिला करके आजकल एक पोस्ट कोविड सिंड्रोम कहलाता है। उसके कारण लोगों को ज़्यादा कोविड से कम समस्या होती है, पोस्ट कोविड सिंड्रोम से लोगों को बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है और महीनों महीनों होती है। तो उसमें घबराने की बिल्कुल बात नहीं है, कोई तरह की बात नहीं है, आपको कोई खतरा नहीं है। आप माइल्ड एक्सरसाइज करें, थोड़ा वॉक करें, 15-20 मिनट वॉक करें, थोड़ा सा योगा वगैरह करें, चेस्ट का योगा करें, वाइटल कैपेसिटी बढ़ाएं अपने लंग्स का, और नॉर्मल सामान्य खाना पीना करें, धीरे धीरे समस्या का समाधान होता है। और इसमें बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए, पोस्ट कोविड सिंड्रोम कोविड से ज़्यादा समस्या करता है और ज़्यादा प्रॉब्लम करता है। आप अपने समस्याग्रस्त रहेंगे, आप पूरा परिवार को आप रखेंगे उसी में टेंशन में। तो ये सब बहुत बार नींद नहीं आती है, महीनों के महीनों पेशेंट फ़ोन करता है कि नींद नहीं आ रही है डॉक्टर, जब से निगेटिव आया तब से, या रात में नींद आती है तो तरह तरह का निगेटिव सब सपना आ रहा है, नाइट मेयर सब आ रहा है, फ्लैशबैक में चले जाते हैं कि हमको ये हो गया वो हो गया। उसमें कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा योगा वगैरह करना है, थोड़ा सा ध्यान वान करेंगे तो इससे निजात मिल जाएगा, और अपना थोड़ा सा घर का अपना उपचार करेंगे, और सोडियम पोटासियम का थोड़ा लॉस होता है तो ग्रीन वेजिटेबल्स ले लें, उसका सूप बनवा के घर में पी लें, फ्रूट्स वगैरह थोड़ा खा लें, ताज़ा फ्रूट्स, ये सब करने पर धीरे धीरे, और थोड़ा एक अपने डिटर्मिनेशन रखेंगे तो जल्दी पोस्ट कोविड सिंड्रोम से निजात मिलेगा, जल्दी ख़त्म होगा। बस यही थोड़ी सी भाषा में जो भी बताना था कॉमन मैन के लिए, कॉमन आदमी थोड़ा बता दिए, ये सब हॉस्पिटल में ही सब मिलता है। सीवियर के बारे में इसलिए हम टच नहीं किए कि वो बहुत स्पेशलिटी का ट्रीटमेंट है, वो जान के क्या करना है, तो सीवियर के बारे में नहीं कहना। धन्यवाद, अगर कुछ पूछना है तो। ऐसे अभी तक का जहाँ तक है, आज एक कंसेप्ट होता है, 2 महीने के बाद WHO उस कंसेप्ट को खारिज करता है। पहले था कंसेप्ट, हम बता अभी बार बार बोल रहे हैं कि पहले था कि 2 मीटर की दूरी बना कर रखें तो आप सेफ रहेंगे, लेकिन अब हो गया कि नहीं, एयरसोल भी है और वो 8 मीटर तक जाता है, और आप जिस जहाँ घर के कोने में चाहे जहाँ खिड़की की बार बंद रहता है वहाँ पर हमेशा रहता है, 8 घंटे तक 10 घंटे तक 12 घंटे तक रहेगा। तो ये सब नया नया कॉन्सेप्ट आया, इसलिए कहीं कोई किसी को कुछ एग्जैक्ट नहीं मालूम है। हाँ, एक बार कोविड ख़त्म होगा, सारे लोग फिर से रिसर्च करके पेपर अभी आएगा तो फिर हम लोग देखेंगे कि क्या करना है, लेकिन अभी तो आज एक कंसेप्ट आता है, कल हो के उस कंसेप्ट को लोग खारिज करते हैं। रेमडेसिविर लोग हल्ला कर रहे थे, रेमडेसिविर WHO भी उसको नाम से हटा दिया, लाइक अभी भी हम लोग देते हैं, वो इसलिए देते हैं कि डॉक्टर कुछ देना है, क्या करेगा, एंटीवायरल है तो थोड़ा स्टे तो कम करता है, तो मॉडरेट केस में हम लोग यूज करते हैं। तो चलिए, धन्यवाद, और अगर कुछ पूछना है तो ठीक है। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। और कुछ क्वेश्चन आए हैं जीडी? और ऑल बेसिक इंफॉर्मेशन, एक तो डॉक्टर ये टाइफाइड के बारे में पूछ रहे हैं कि टाइफाइड का कुछ इंक्रीज देखने में आ रहा है, इसका कोई रिलेशन है इसके साथ? हाँ, बता रहे हैं, नहीं कोई रिलेशन नहीं है, वो गलत आता है। देखिए, विडाल टेस्ट लोग करते हैं, विडाल टेस्ट का कोई वैल्यू नहीं है। विडाल टेस्ट का हाई फीवर हो और 7 डेज से 14 डेज के बीच में अगर हम जांच कराते हैं तब उसका वैल्यू है, अदरवाइज उसका कोई वैल्यू। टाइफाइड अगर कराना है, इन्वेस्टिगेट कराना है, तो उसका एलिसा टेस्ट होता है, टाइफीडॉट, वो कराते हैं, उसमें अगर IgM IgG पॉजिटिव है तो उसका वैल्यू है, अदरवाइज कन्फ्यूज टाइफाइड से नहीं करना है। अगर फीवर है, कफ है और अगर आसपास फैला हुआ है तो आप आँख बंद करके आप सोच लें कि हमको कोविड है, इसलिए टाइफाइड मलेरिया इससे बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना है। हाँ, जांच में अगर कुछ आता है तो फिर देखेंगे, देखा जाता है, लेकिन उसमें बिल्कुल कंफ्यूज लोग टाइम बर्बाद करता है, टाइफाइड है, टाइफाइड की दवा खा लो, मलेरिया की दवा खा लो, या सामान्य सर्दी खांसी इसकी दवा खा लो, इसके इसी में डिले होता है, और डिले के वजह से जितनी समस्या आप देख रहे हैं, शुरू में ही अगर इलाज हो जाए तो सीवियर होगा ही नहीं, और सीवियर होने के बाद बचने की संभावना बहुत कम हो जाती है, बहुत कम हो जाती है, इसलिए टाइफाइड के
इसके कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरा ये ड्यूरेशन ऑफ सेकेंड डोज को लेकर के थोड़ा सा, हाँ हम बताते हैं, ठीक है। वो देखिए कोविशील्ड का जहाँ तक सवाल है, तो कोविशील्ड में पहले था 30 डेज, बाद में 45 डेज हो गया, और अभी भारत सरकार इसको किया है 3 मंथ। तो 3 मंथ, अब इसका दो कारण हो सकता है। एक तो कारण हो सकता है कि हाँ थोड़ा सा वैक्सीन की कमी है, हो सकता है वो हो, लेकिन रिसर्च में ये भी देखा गया है कि ज़्यादा ड्यूरेशन पर लेने पर एंटीबॉडी का फॉर्मेशन ज़्यादा होता है। इससे ये कोविशील्ड के लिए है, कोवैक्सीन के लिए नहीं है। कोवैक्सीन 30 डेज में लेना है, जो अपना है भारत का बना हुआ स्वदेशी, वो 30 डेज पर है। कोविशील्ड का है 45 डेज के बाद आप ले सकते हैं, लेकिन अब भारत सरकार का भी है 90 डेज, तो 90 डेज में लेना है। एंटीबॉडी टाइटर मॉनिटर करने का फायदा है सर, आफ्टर गेटिंग द वैक्सीन डोज, फर्स्ट वैक्सीन डोज के बाद या सेकंड डोज के बाद? वो आपका एकेडमी वैल्यू हो सकता है। अच्छा, वो एकेडमी वैल्यू हो सकता है, कोई फायदा नहीं है बेकार का टेंशन करना है, इसलिए कोई फायदा नहीं। IGG लोग करवाते हैं, हम लोग भी चूंकि हम लोगों को फ्री में हो रहा था इसलिए हम लोग करवा लिए थे, अदरवाइज उससे पैसा खर्च करने का कोई वैल्यू नहीं है। नहीं, कोई कुछ नहीं। एक पूछ रहे हैं कि CDSCO से हमारा वैक्सीन अप्रूव्ड है नहीं है? नहीं नहीं, वो मतलब नहीं है। देखिए क्या है ना, कोवैक्सीन का तो हम जान रहे हैं ना, कोवैक्सीन का इन एम्स पटना, एम्स दिल्ली और ऐसी 6 जगह हुआ था, और उसका तो हम क्योंकि हम एम्स पटना से हम जुड़े हुए हैं, उसके इंस्टीट्यूट बॉडी के हम मेंबर हैं, तो चूंकि हम डेली उसका हम इंफॉर्मेशन जानते हैं, बहुत ही इफिकेसी है उसमें, 81% इफिकेसी है। और जो सेकेंड जो आप बता रहे हैं सेकेंड वेव में, सेकेंड वेव का भी जो बताए थे जो स्ट्रेन है उसमें भी वो उतना ही इफेक्टिव है। और कोविशील्ड तो इंग्लैंड का है और काफ़ी देशों में दिया जा रहा है, इंग्लैंड में पूरा कोविशील्ड ही दिया जा रहा है, और यहाँ भी अब चूँकि ज़्यादा प्रोडक्शन बड़ा कंपनी है तो दे रहा है, तो ऐसा नहीं सारा अप्रूव्ड है। और हाँ, कोवैक्सीन का भी WHO नहीं किया है, तो उसके लिए उसका लंबी प्रक्रिया है, वो अगस्त में शायद होगा, जुलाई अगस्त में अप्लाई करने के बाद। ऐसा कुछ उसके एकेडमिक में नहीं जाना है, बस वैक्सीन ले लेना है जो उपलब्ध हो, 3 में से 2 में से ले लेना है, बिना इस पर इफ बट किए। ठीक है, एकेडमिक बहस बाद में, वो तो रिसर्च होगा तो बाद में चलेगा, जहाँ मौका मिले ले लेना है वैक्सीन, 18 साल से ऊपर है तो जरूर ले लें। तो डॉक्टर साहब आपने बहुत ही सरल शब्दों में ये सारी बातें सबके सामने रखी हैं, और जितने भी सवाल हम लोगों के सामने या जहन में आते थे वो ज़्यादातर आपने एड्रेस किए हैं, और कुछ जो बाद में चैट बॉक्स में लिस्ट किए हैं क्वेश्चंस उनको भी आपने टेकअप किया है। एक बार नज़र मार लेते हैं कि चैट बॉक्स में कुछ और भी क्वेश्चन मुझे लग रहे हैं, कोई जीडी सिंह सर देखे होंगे सर, कुछ समरी है आपके पास? ये जो 3-4 सर कुछ क्वेश्चन है, जैसे हाँ। जो कि सर ने बता भी दिया, विच वैक्सीन इज मोस्ट इफेक्टिव, तो वो तो जो वैक्सीन मिले सब इफेक्टिव है। एक क्वेश्चन है सर, रोल ऑफ सीटी स्कैन करने से क्या इसके साइड इफेक्ट भी कुछ है क्या? हाँ, ठीक है, बता। देखिये आप तो भारत सरकार का भी आगे ICMR का सीटी स्कैन जब थोड़ा मॉडरेट स्टेज में आवे या सिम्टम बढ़ते जाए तब करना है, अदरवाइज क्या है कि एक सीटी स्कैन में 300 एक्सरे करते हैं उतना रेडिएशन मिलता है। हालांकि आजकल के जो नया सीटी स्कैन का मशीन सब आया है उसमें 60 एक्सरे के इक्विवेलेंट रेडिएशन निकलता है, और जो पुराना था उसका 300, तो अननेसेसरी करने से कोई फायदा नहीं है। और एम्स वगैरह भी देखते हैं हम तो जाते होते रहते हैं, तो मालूम है कि वहाँ एक्सरे ही करता है, सीरियल एक्सरे करता है, आज किया कल किया, अगर सीवियर केस है, अगर सिम्टम बढ़ रहा है तब, अदरवाइज इसकी आवश्यकता नहीं है। हाँ भाई, आजकल इधर प्रचलन चल गया था इसका निकालने के लिए कि सीवियर है, कि उसके लिए बेकार का है, उसके लिए हम ब्लड टेस्ट करके भी पता चल सकता है, और ऑक्सीजन का लेवल से पता चल, ऑक्सीजन लेवल सबसे अच्छा है, घर में ऑक्सीमीटर अगर आपके पास है या तो ठीक है, 95 से ऊपर है तो आप ओके हैं, 95 और 90 के आसपास हैं तो आप मॉडरेट में हैं, और 90 के नीचे जा रहा है तो आप सीवियर केस हैं। तो सबसे बढ़िया उपाय है सीटी स्कैन और
की आवश्यकता नहीं है, ऐसा जब जरूरत पड़ता है तो हॉस्पिटल में करवाया जा सकता है, कराता है, लेकिन ऐसे नॉर्मली कि फीवर हो गया तो हम सीटी स्कैन करवा लें, ये नहीं कराना चाहिए, नुकसान ज्यादा है फायदा कम। डॉक्टर साहब, कुछ लोगों को ये जो कंडीशन है जीडी जिनमें वैक्सीनेशन अवॉइड करना है, जी जी थोड़ा सा इस बारे में आप। हाँ हाँ बताते हैं, उसमें है कि जो इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग्स पर हैं, जैसे ले रहे हैं कोई किडनी का ट्रांसप्लांट कराए हैं तो इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग ले रहे हैं तो उन लोगों को अवॉइड करना चाहिए, या और भी जो इम्यूनो सप्रेसिव ड्रग पर हैं उनके अलावे बाकी सबको ले सकते हैं। प्रेगनेंसी हाँ पहले था प्रेगनेंसी नहीं, लेकिन अब लैक्टेटिंग मदर भी ले सकती है, प्रेग्नेंट लेडी भी ले सकती है, सब कोई ले सकता है, केवल वही इम्यूनो सप्रेस्ड जो पेशेंट है उनको नहीं लेना। और जो रिकवर किए हैं वो कितने दिन बाद लें? हाँ रिकवर करने के बाद, पहले तो 15 दिन था 15 डेज, लेकिन अब कर दिया है कि 3 महीने के बाद लेना चाहिए, 3 महीने के बाद लेने से ज्यादा फायदा होता है, अदरवाइज बीच में लेने से हो सकता है सेंसिटिविटी रिएक्शन हो, इसलिए अब 3 मंथ कर दिया, और कम से कम 45 दिन तो होना ही चाहिए, 45 दिन के पहले लेने का कोई फायदा भी नहीं। एक क्वेश्चन है सर कि जिससे हमें कोविड से रिकवर्ड हो गया तो उसके कितने दिन बाद वैक्सीन लेना चाहिए? अभी तो बता दिए ना कि 3 मंथ्स नॉर्मली जो ICMR का आया है 3 मंथ्स के बाद लेना है, 15 दिन पहले था, आज से 2 महीना पहले 15 दिन कहला रहा था, लेकिन बाद में ICMR का कुछ आया तो हुआ कि नहीं 15 दिन लेने में नुकसान भी हो सकता है, हाइपर सेंसिटिव रिएक्शन होता है, तो इसलिए बेटर है कि 3 महीना के बाद लीजिए। एक 2DG जो DRDO ने, अरे अरे हम बता रहे वो कहे ना बहुत, इसलिए तो हम बता दिए थे, वो भी कॉकटेल वाला भी बता दिए थे, क्योंकि सब फैंसी, वो क्या है ना कि ये पहले से ये दवा चल रही है कैंसर मरीज को दिया जाता है, कैंसर के मरीज में पहले ये क्या है कि लेने से ऑक्सीजन जो होता है सेल को ऑक्सीजन यूटिलाइज करने से रोक देता है, ऑक्सीजन रोक दिया तो क्या हुआ कि आपका वायरस को ऑक्सीजन चाहे ये ग्लूकोज यूज करने से रोकता है, ग्लूकोज रोक दिया तो वायरस तो रुक नहीं सकता, मल्टीप्लिकेशन के लिए उसको चाहिए ग्लूकोज, उसका डेथ होगा, लेकिन साइड इफेक्ट क्या है कि आपका नॉर्मल सेल भी डेथ होगा, और ये कोई नई दवा नहीं है, कोविड में आर्मी हॉस्पिटल द्वारा किया गया है, तो मॉडरेट केस में या उसका है कि 9 दिन के अंदर आपको लेना है, 9 दिन के अंदर लेना है, तो उसमें नुकसान भी साइड इफेक्ट भी है कि आपका नॉर्मल सेल भी डेथ होगा उस दरमियान, तो ये चला रहा है, कोई नई दवा नहीं है, पहले से कैंसर के मरीज को हम लोग देते थे। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, यू हैव कवर्ड ऑल द पॉइंट्स एंड गिवन लॉट ऑफ टाइम, एम्पल टाइम टू डिस्कस एंड इन वेरी सिंपल वर्ड्स एवरीबॉडी कैन अप्रिशिएट विदाउट एनी मेडिकल नॉलेज, कोई टेक्नोलॉजिकल टर्मिनोलॉजी नहीं चाहिए, कोई और चीज़ नहीं चाहिए, तो मैं ऑर्गेनाइजर्स से भी दरख्वास्त करूँगा, मैं अपनी तरफ से, फैकल्टी की तरफ से, सभी स्टूडेंट्स की तरफ से आपका बहुत बहुत आभारी हूँ, बहुत धन्यवाद। त्रिवेदी, कोई फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स करना है तो आप, इट्स ओवर टू यू। डॉक्टर जीडी सिंह, थैंक यू सर, नाउ आई रिक्वेस्ट टू डायरेक्टर रिसर्च बिहार एनिमल साइंस यूनिवर्सिटी एंड PINAHEP टू डिलीवर हिज वोट ऑफ थैंक्स, सर प्लीज। थैंक यू डॉक्टर ज्ञानदेव, ऑनरेबल वाइस चांसलर बिहार एनिमल साइंसेज यूनिवर्सिटी डॉक्टर रामेश्वर सिंह जी, Dr. Rajiv Kumar Singh, our guest speaker today, Dr. Raman Trivedi, Director of Students Welfare, other senior officers of the Bihar Animal Sciences University, our faculty colleagues and dear students. Well, it has been a really mesmerizing experience listening to Dr. Singh over the last 1 hour. Dr. Singh ne har ek baat ko bade hi sadharan bhasha mein samjhaya, जो सभी के लिए बहुत ही इजी था, और एक जो कई कंफ्यूजन्स थे कईयों के माइंड में, आई थिंक उससे दूर हुआ होगा, तो मैं एक बार पुनः डॉक्टर सिंह का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, हमारे कुलपति महोदय जिन्होंने इस टॉक के लिए अपना समय निकाला और एक्टिवली पार्टिसिपेट किया, हमारे VC सर ने, मैं उनका भी धन्यवाद अदा करता हूँ, हमारे डायरेक्टर ऑफ स्टूडेंट्स वेलफेयर डॉक्टर त्रिवेदी जो इन एक्टिविटीज में काफी इंटरेस्ट ले रहे हैं, और जैसा कि उन्होंने बताया कि हम शुरुआत अगले कुछ दिनों में
इस तरह के टॉक्स प्लस मोटिवेशनल टॉक्स हम अपने स्टूडेंट्स के लिए करवाने जा रहे हैं, और हमारे ऑर्गेनाइजर डॉक्टर जी डी सिंह हु इज ऑलवेज रेडी टू टेक सच रिस्पॉन्सिबिलिटीज, सो लाइक टू थैंक ऑल डॉक्टर जी डी सिंह, डॉक्टर त्रिवेदी, ऑल आवर पार्टिसिपेंट्स फॉर सिटिंग एट सच ए लेट आवर एंड लिसनिंग टू इट. We hope we all remain safe during this period of crisis, tiring period we are passing through. So once again, thank you very much, one and all. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you. For closure of this webinar. Thank you, sir. Please take all precautions. Stay safe. Stay healthy. And follow what Dr. Singh has reiterated. Thank you very much. Thank you. Sir is always available for us, sir. Whenever I have approached, sir, he is every time ready. कभी भी कुछ हम WhatsApp message करने से सर तुरंत respond करते हैं. कभी भी कुछ जरूरत होने से